हेलो गाइस, वेलकम यू ऑल टू माय चैनल अगेन। तो आज एसएससी सीएचएसएल का टीयर 2 का रिज़ल्ट जो अभी अभी डिक्लेयर किया गया है एसएससी के द्वारा। सीएचएसएल 2020 टीयर 2 रिज़ल्ट, तो चलिए चेक कर लेते हैं। एज ऑलवेज 2 लिस्ट एंड 1 कट ऑफ पीडीएफ। तो लिस्ट 1 में जो है जहाँ तक के होते हैं सारे, इसको हम डाउनलोड कर लेंगे एंड इसे ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे अपना रोल नंबर डाल के जो है हम पेस्ट करके सर्च करेंगे और ये आ गया चंद्रेश सिंह, ये मेरा नाम। अरे दिस इज इट। और ये मेरा रोल नंबर। तो और गाइस एक बार कट ऑफ का भी देख लेते हैं कितनी कट ऑफ गई है, क्योंकि इस बार बहुत ही अनएक्सपेक्टेडली, मतलब 2019 के कंपैरिजन में नहीं चेक कर सकते हैं, क्योंकि पिछली बार तो बहुत ज़्यादा ही उटपटांग कट ऑफ गए थे, लेकिन इस बार का कट ऑफ भी काफ़ी हाई गया है। यूआर का कट ऑफ ऑलमोस्ट इतना गया जितना 2018 में फाइनल सिलेक्शन हो गया था, और ये कट ऑफ अभी सिर्फ टीयर 2 को क्लियर करने का है। फाइनल कट ऑफ में अभी और 10-15 नंबर बढ़ के ही जाएगी। तो गाइस ये हमने पीडीएफ डाउनलोड कर ली है कट ऑफ वाली। देखिए इधर यूआर का जो कट ऑफ है 209.5, लिटरली 209 पे पिछली बार, मतलब लास्ट टू लास्ट ईयर फाइनल सिलेक्शन हो गया था। ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ गया है 181 एंड ओबीसी का 199.6, ऑलमोस्ट 200 ही कट ऑफ हो गया है। टोटल कैंडिडेट्स जिन्होंने क्लियर किया है वो हैं 28,133, और ये हैं एलडीसी, जेएसए एंड पीएएसए, पोस्टिंग असिस्टेंट, सॉर्टिंग असिस्टेंट। इधर डेटा एंट्री ऑपरेटर की कट ऑफ्स एज ऑलवेज आसमान छू रही हैं। बहुत ही ज़्यादा हाई जाती है ये कट ऑफ, क्योंकि बहुत लिमिटेड सीट्स होती हैं। इसकी यूआर की कट ऑफ 260 गई है आउट ऑफ 300। कैन यू इमेजिन, 260 आउट ऑफ 300, जिसमें ऑलमोस्ट सबके ही एटलीस्ट 35 मार्क्स तो कट ही जाते हैं डिस्क्रिप्टिव के अंदर। मतलब मेन एग्ज़ाम में टीयर 1 में इन लोगों ने 195 प्लस स्कोर किया होगा, तब जाके इनको इधर डीईओ में टाइपिंग देने का मौका मिलेगा। चलिए गाइस, कमेंट करके बताइए आप लोगों में किस किस का हुआ है। दैट्स ऑल।